नमस्कार। आज हम बात करेंगे एलेक्स जूनियर सिरप के बारे में। बच्चों की सूखी खांसी और एलर्जी के लिए असरकारी है। इस सिरप में दो दवा खासतौर पर मिलाया हुआ है, जिसमें है डेक्स्ट्रोमेथर्पेन जो सूखी खांसी को कम करता है और सीपीएम जो नाक बहना, छींकना और एलर्जी के लक्षणों को कम करता है। ये सिरप खासतौर पर बच्चों के लिए बनाया गया है, लेकिन इसका इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह से ही करनी चाहिए। सिरप की मात्रा बच्चे की उम्र के अनुसार तय होता है। हो सकता है कि इससे हल्की नींद या सुस्ती आए। अगर बच्चे को पहले से कोई दवाई दी जा रही है तो डॉक्टर से पूछे बिना ये सिरप ना दें। ऐसी ही जानकारी के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।